Hello students, so I hope you might be done with your JEE Mains 2022 by the time you are watching this video, right? So at this moment maybe you are planning for the next JEE, the second attempt this year, or you might have calculated your, you know, the tentative, you could say expected colleges, branch, etc. You just have checked about, आपने बहुत सारे colleges या अपनी percentile के हिसाब से check out किया होगा. कुछ concerns होते हैं which you might be discussing with your friends, colleagues, seniors and you know all those whoever you know, right? So you know, in general, let's suppose you have percentile up till 1992, you feel that somewhere maybe I'm not able to make it to the IITs, right? The most premier colleges, you can say that. So apart from IITs, we do have the different colleges which are, you know, more or less at par in terms of placement, you can say quality infrastructure, quality labs, quality placements, right? So it's a request as such. You should keep this thing in mind. Apart from IITs, triple IITs, some premier, the older NITs, they are quite good. Triple IITs are pretty good in terms of, you can say that, IT and CS branch, right? Electronics as well. Apart from this, we have some other state colleges, like, you know, if I talk in terms of Delhi, we have, you know, DC, the former DC and NSIT, these are also good, pretty good as such, right? किसी से कम नहीं है, आप इनको भी लिस्ट आउट में रखें, बट ऑफ कोर्स यू नीड अ गुड परसेंटाइल फॉर दिस कॉलेज, ऑफ कोर्स, राइट? बियॉन्ड दिस, यू नो, सिंस यू आर वाचिंग दिस चैनल, यू मे बी एक्सपेक्टिंग सम, यू नो, इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द एक्स सर्विसमैन वार्ड्स, और यू कैन से द आर्मी डिपेंडेंट्स, राइट? सो इफ यू आर द आर्मी डिपेंडेंट, लेट्स सपोज यू कम्स अंडर द डिफेंस कैटेगरी, राइट? ऑफ कोर्स इवन इन चंडीगढ़, there are colleges which offer reservation for the ex-servicemen or the servicemen wards, defense personnel जिनको कहते हैं, वहाँ आपको reservation मिलती है, हर branch में 2-3 seats होती हैं. अब चंडीगढ़ में जो JAC की काउंसिल है, JAC, Joint Admission Committee, आप उसकी पोर्टल चेक कर सकते हैं, आपको हर एक ब्रांच में चंडीगढ़ के 2-3 कॉलेज में रिजर्वेशन होते हैं, जो अच्छी चीज़ है इन मोर लेस, राइट? द सेकेंड थिंग, यू माइट बी लुकिंग फॉर दिस AIT, बहुत सारा इंफॉर्मेशन शायद इसके बारे में ना अवेलेबल हो, right? Army Institute of Technology, it's located in Pune. The locational advantage which I was talking of, we also keep in mind some colleges which have locational advantage. Pune more or less, you know, the IT hub apart from the pharmaceutical and automobile hub as well, right? So the placements are quite good in colleges located in Pune as such, right? It comes under AIT, comes under Savitribai Phule University, right? But you know, let's suppose I got a call from candidates who say that my percentile is 82 or 83, someone says that 94, can I expect computer science, somebody asks can I get any seat in AIT, somewhat like this, right? So just for your information, the last year cutoff rank, that is for 2021, it was approximately 2.34 lakhs, right? So that means even if your percentile is around 79 or 80 percentile, you have a chance, maybe in first counseling, second counseling, third counseling, you will definitely get a seat. हो सकता है कि आपको अपनी इच्छा का ब्रांच ना मिले, दैट मीन यू मे बी लुकिंग फॉर द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कंप्यूटर साइंस. जनरली व्हाट स्टूडेंट्स प्रेफर इज ऑर्डर CS, देन EC, देन IT, देन मैकेनिकल, राइट? दीज आर द फोर ब्रांचेस अवेलेबल इन AIT पुणे, इफ आई टॉक अबाउट द पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट, राइट? तो आपको लास्ट में शायद मैकेनिकल मिले, बट येस, पुणे डू हैव द एडवांटेज इन टर्म्स ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग एज वेल. Placements, I don't think it's a big concern if you score around 65% marks, let's suppose the first division, जिसको हम layman language में कहते हैं, तो placement हो ही जाती है. तो placement को लेकर आपको tension नहीं लेना है. You need to ensure academics as well as all those things, technical skills are, you know, input wise अच्छी होनी चाहिए. College is good, infrastructure is really good, right? Supported है government से, तो ठीक ठाक ही है, but fee ठीक ठाक है, मतलब कम नहीं है, जिसको हम कहते हैं ना कि सरकारी college की fees, तो ऐसा सरकारी नहीं है, मोर लेस, मतलब डायरेक्टली सरकार के अंदर तो नहीं है, बिकॉज ये स्पेसिफिक आर्मी वालों के लिए, आर्मी वार्ड्स के लिए फी इज प्रिटी गुड. बट येस, बाकी कॉलेज, जो बाकी प्राइवेट कॉलेज है यहाँ पे भी, हम पंजाब में बात करें या फिर मान लो कि NCR रीजन में भी बात करें, तो उनकी भी फीस इनसे ज़्यादा ही होती है. तो आज की डेट में मैं नहीं मानता कि वो फीस बहुत ज़्यादा है, अगर हम एग्जाम्पल प्राइवेट कॉलेज से कंपेयर करें तो, राइट? सो प्रायोरिटी वाइज CS, एवरीबडी ऑप्ट फॉर दिस. बट आप EC और IT लेंगे तो भी इन तीन डोमेन में मेजर प्लेसमेंट्स एक ही जगह होती है. इवन इफ यू हैव कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रॉनिक्स और IT, यू आर एलिजिबल फॉर मोर और लेस एवरी काइंड ऑफ द कंपनी विच विजिट्स द कैंपस, राइट? मेजर रिक्रूटर, चाहे कंसल्टिंग फॉर्म हो गई, IT फॉर्म हो गई, यू नो, बिजनेस एनालिस्ट के लिए रिक्रूटमेंट होते हैं, राइट? इवन मैकेनिकल इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स कैन अप्लाई फॉर दोज IT फॉर्म्स. तो आपको इतना टेंशन नहीं लेना कि मैकेनिकल मिला है तो मैं उसमें कैसे जाऊंगा. येस, इफ यू डू लव मैकेनिकल, यू कैन प्रिपेयर फॉर योर कोर ब्रांच. Other than, you know, getting for the private firms, you can also prepare for GATE,
विच इज द ओनली बेसिस नाउडेज गेट एग्जाम के बेसिस पे ही आजकल PSU में या गवर्नमेंट में आजकल मेरिट लगती है, तो वो तो मैंडेटरी है मोर और लेस। आप उसकी भी तैयारी कर सकते हैं और यू कैन गो फॉर द इंजीनियरिंग सर्विसेज एज़ वेल। सो देयर आर लॉट ऑफ ऑप्शंस अवेलेबल, राइट। द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट क्वेश्चन इज दैट आर यू गोइंग टू गेट अ सीट इन दिस AIT, राइट। तो अगर आप 80% पे भी हैं तो यू शुड बी पेशेंट, आपको मिलने के पूरे चांसेज हैं इस साल में, राइट। लास्ट ईयर है तो इस साल जरूर होगा, बिकॉज नए नए IIITs ऐड होने के कारण इन जो मेरिट का जो ऑर्डर है वो कम होता रहता है। कंप्यूटर साइंस अप्रॉक्सीमेटली मान के चलिए 55K के आसपास मिलता है ऑल इंडिया रैंक, राइट। 60 मतलब 58 भी कह सकते हैं आप इसको टू बी एग्जैक्ट, राइट। लास्ट ईयर तो आप 60 तक मान लीजिए, मतलब मोर और लेस आप 95-94% के बीच भी हैं, दैट मीन्स यू विल बी गेटिंग द कंप्यूटर साइंस, राइट। सो यू डोंट फील बैड दैट इफ योर स्कोर इज 94 or 95, इट्स गुड, यू विल गेट अ गुड ब्रांच, नॉट अ कंसर्न, राइट। उसके बाद मुझे लगता है IT आप करीब करीब एक्सपेक्ट कर सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली 1,20,000-1,30,000 तक भी आपको मिल जाएगी, राइट। सो दिस इज व्हाट आई वांटेड टू शेयर दोज हु आर कंसर्न्ड इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग AIT, बिकॉज जनरली आपको ये न्यूज़पेपर में नहीं मिलती जो एड्स वगैरह आप देखते हैं। तो दिस इज एन ऑप्शन। सो कंडीशन इफ यू आर आर्मी डिपेंडेंट, राइट, आपके पेरेंट्स आपके फादर आर्मी में हो, 10 साल मिनिमम सर्विस का कंडीशन है, तो अगर आपके पास डिपेंडेंट कार्ड है, सर्टिफिकेट है, तो आप जरूर अप्लाई करें। इट्स अ गुड चॉइस एज पर योर कैटेगरी, इवन इफ योर परसेंटाइल इज 80। तो बियॉन्ड दिस IIITs, NITs एंड यू नो द फ्यू लोकेशनल एडवांटेज बेस्ड कॉलेजेस, दिस इज ऑल्सो एन ऑप्शन फॉर यू, राइट। दैट्स व्हाट आई वांटेड टू शेयर इन दिस वीडियो। एनी क्वेश्चन क्यूरीज यू कैन डेफिनेटली पुट ऑन योर क्वेश्चंस हियर डाउन द वीडियो, वी विल ट्राई टू रिस्पॉन्ड एज मच एज पॉसिबल। थैंक यू, गुड लक।